सो हाय फ्रेंड्स, आज हम चलाएंगे अन्नई फायरवर्क्स का एक स्काई शॉट है जो डबल बॉल है। इसका नाम है चोरी चोरी। ये देखिए आप, चोरी चोरी लिखा है और इसको आपको चला के हम दिखाएंगे। ऐसा कुछ लगता है ये चोरी चोरी। एक मल्टी कलर बॉल लिखा है, एक नॉर्मल बॉल लिखा है, तो इसको आपको चला के दिखाएंगे। जहाँ तक इसका प्राइस का सवाल है, आप ये देखिए 480 रुपये लिखा है, 480 रुपये लिखा है और हमें 300 रुपये का पड़ा है ये। तो इसको चला के आपको दिखाते हैं अन्नई के चोरी चोरी को। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें और नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। So friends, our jumbo stash is released. If click on the thumbnail to watch the video.